Hello guys. Today we are going to start a fresh topic. It is named as statistics. Okay. So you have studied the last in the last class I have given like what is probability and everything. I have ended with the probability. It is in link with the probability statistics. Okay. So it is also, just we'll see what all things we have to study in this whole chapter, okay, as a you know, group, what we have to study, and then we'll see one by one, similar to the, like, you know, probability I have taken one by one, I will take the statistics also one by one, I will take a topic and I will, give you the concept on that, okay? So a statistics is also a, you can see that a statistics, is a part of unit 7, same where probability you have studied, right? So we have studied probability. Another topic in that unit 7 is the statistics, and including both there is 11 marks. So we have studied 5 to 6 marks in the probability. So remaining 5 to 6 marks we can get it from the statistics. From your exam perspective or from your class perspective, I am seeing this one the marks perspective, okay? But if you will see overall, then we have to understand what is a statistics, why to study a statistic, what we have studied in the class 9th, and then we'll have some point here, and then we'll come to the point where topic to study in class 10th, okay? And in class 10th, we have to study about mean, we have to study about median mode, and we have to study about median. Okay, so the and fourth point is graphical representation of cumulative frequency distribution. So this one, I'm not sure whether it is removed from the course or it is not. I will check on this point. If it is removed, then I might leave it. But if it is not removed, then I will take it, okay, in the class. So हम लोगों को क्या करना है, सबसे पहले हम आपको probability के तरह से ही एक observations completely बता देते हैं क्या क्या पढ़ना है इस chapter में. उसके बाद हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे. स्टैटिस्टिक्स प्रोबेबिलिटी मिला के आपका यूनिट 7 खत्म हो जाएगा. यूनिट 7 में प्रोबेबिलिटी हो चुका है, स्टैटिस्टिक्स अभी हम लोग चलेंगे. तो सबसे पहली चीज क्या है कि व्हाट इज स्टैटिस्टिक्स को जानना है, ठीक है? क्योंकि ये चैप्टर आप लोग 9th में भी पढ़े होंगे, और ये ऐसा नहीं है, सिमिलर टू द प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स भी उसी रोल में आता है, उसका भी वही चीज है वैल्यू जितना प्रोबेबिलिटी का वैल्यू था. Okay, so statistics also have the same weightage as the probability, not only in class 10th, class 11th, class 12th. In the future, I will tell you why to study, I will give the scope of the statistics, then you will understand. This is not only the topic to study, this is a subject to understand. ये बस एक topic नहीं है, ये आगे जाकर के एक subject होता है. Statistics एक अलग course होता है, उस कोर्स को समझना होता है स्टैटिस्टिक्स को, ओके? उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कि जो 9th क्लास में क्या क्या पढ़े थे उसमें देखेंगे हम लोग व्हाट इज डेटा, व्हाट इज ऑब्जर्वेशन, अनग्रुप्ड डेटा, ग्रुप डेटा, फ्रीक्वेंसी और मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी. ये पांचों छह चीज का मीनिंग क्या होता है वो हम लोग देख लेंगे सबसे पहले, क्योंकि इससे ये सभी पॉइंट जो है, जितने भी वर्ड यहाँ यूज हो रहा है, इस वर्ड को जानना होगा, क्योंकि आपको हर एक क्वेश्चन में यही वर्ड मिलेगा, और जब आप आगे पढ़ेंगे स्टैटिस्टिक्स तो ये वर्ड सब आते ही रहेंगे उसमें. तो अगर हमको इस पे कंसेप्ट नहीं रहेगा ये सब चीजों पे, तो हम लोग को समझ में नहीं आएगा ज्यादा क्वेश्चन. हम आंसर निकाल लेंगे क्वेश्चन का, लेकिन जब रियली पूछा जाएगा तो हम लोग बता नहीं पाएंगे, बहुत घबराएंगे. इसलिए हम लोग को इस सभी चीजों को अच्छा से समझना है, एक एक चीजों को. उसके बाद से हम लोग जाएंगे क्लास 10th में क्या क्या पढ़ना है. तो उसमें हम लोग देखेंगे सबसे पहले मीन पढ़ना है. मीन में क्या क्या है, व्हाट इज मीन, पहला पॉइंट इज व्हाट इज मीन. दूसरा है हाउ टू कैलकुलेट द मीन ऑफ अनग्रुप डेटा. यहाँ पे हम लोग अनग्रुप डेटा के बारे में बात करेंगे. फिर देखेंगे हाउ टू कैलकुलेट द मीन ऑफ अनग्रुप डेटा. ये एक्चुअली हम लोग 9th क्लास में पढ़ चुके हैं कि अनग्रुप डेटा का मीन कैसे निकालते हैं, फिर भी हम यहाँ पे निकाल के दिखाएंगे. नेक्स्ट पॉइंट है व्हाट इज द नोटेशन ऑफ मीन. मीन को हम कैसे नोटेट करते हैं, कैसे डिनोट करते हैं, क्या साइन होता है उसका. उसके बाद है व्हाट इज द मीनिंग ऑफ समेशन एंड हाउ टू डिनोट इट. समेशन जब मीन, जब हम लोग मीन निकालेंगे ना, उस समय में हम लोग को समेशन एक साइन होता है, उसको लिखना पड़ता है. समेशन का मीनिंग क्या होता है, हाउ टू डिनोट इट, हम सब कुछ बताएंगे. देन वी विल हैव अ नेक्स्ट पॉइंट व्हिच इज हाउ टू कैलकुलेट मीन ऑफ ग्रुप डेटा. ग्रुप डेटा यहाँ पे पहले पढ़ेंगे. देन वी विल सी दैट हाउ टू कैलकुलेट द मीन ऑफ ग्रुप डेटा, बिकॉज मीन ऑफ अनग्रुप डेटा हम लोग पहले पढ़ चुके हैं. दिस इज दिस इज ईजी बेसिकली, बट देन इट इज फॉर द 9th क्लास. In the 10th class, we have to study a little bit advanced. In the advanced, you can see that how to calculate the mean of group data. So, before understanding this one, we'll see that why to go with the group data.
So here we will see that where to go the group data. Okay. Next point हम लोग का रहेगा what is class interval and why and how to use it. So this point is like what is class interval. This point will come in the group data. You know, when we will be calculating the mean of the group data, there we will be using something called class interval. So then we have to understand the meaning of what is the meaning of class interval and why and how we are using this particular thing. Okay, what is class mark? After that, you know, you will get some word called class mark. So we have to understand what is class mark also, and then what is deviation. See, this is a part of mean. So here we will see class interval, class mark, and then we will see what is deviation and how to calculate. We'll see something called standard deviation. So what is the meaning of deviation? Deviation from the, you know, path, something you have studied. So what is the meaning of deviation? And then we'll assume, what is the meaning of assume mean mark method? Okay, so what is the meaning of assume mean method? We'll see. Then we'll see what is the standard deviation method. Okay, what is the standard deviation method? Then how to calculate the mean using a standard deviation. So here we have seen how to calculate the mean for the ungrouped data. Then we have seen how to calculate the mean from the group data. Then we will see how to calculate the mean for the with the use of standard deviation. And then we'll see, after completing these all things, we will see exercise 14.1. So in this whole mean concept, in the mean, you know, that mean concept, we have to study about these points, and these are the only points is there in your book. And if you go by one to each of the points, no, all the concept will be clear. You will not be able to face any problem during the solution of the question. Okay. So once we'll complete the 14.1 chapter, then we'll go for the mode. Mode, that is very little things we have to understand. Mode is, what is mode? How to calculate mode of a group data. See, you can see that, you know, ungrouped data we have studied in class 9. So here everything will be seen with the group data. So this is the new thing, right? This is how to calculate the mean of group data. This is new thing here. How to calculate the mode of the grouped data. Okay, then we'll see model class. What is the meaning of model class? After this, we have to solve the exercise 14.2. Okay, and then once we'll complete 14.2, we'll go for the median. And median also have very less point, you know, like what is median? How to calculate the median of the group data? See here again. Then it is, what is cumulative frequency table? So these things we'll see, cumulative frequency and, you know, this cumulative frequency distribution. These are the things, whether it is there in your course or not, we have to check. If it is there, then I will teach you. Okay, otherwise I might skip this point. So after that, you know, median class, what is the meaning of median class? Then relation between mean, median and mode. There is one empirical formulas are there between all these three major of central tendency. These are called mean, median and mode is the major of central tendency. So I will explain what is the meaning of major of central tendency. Then you can understand what is the mean, what is the median, what is the mode, and what is the relation between both all the three. Because all the three is the major of central tendency. So there is some relation between both, you know, mean, median and mode. So after that we'll see graphical, then we'll see exercise 14.3, because 14.3, and similar way we'll see the 14.4, and then we'll end the chapter. Okay, similar as probability, we'll see the concept on these all things, and then we'll solve the questions, and then we'll bind up the session. Okay, so you can write it down first and then we'll continue. Okay, this is smaller one, little bit, you know, you might find difficult, so I'm just spelling it out. You know, what is mean, how to calculate the mean of ungrouped data, what is the notation of mean, what is the meaning of summation and how to denote it, how to calculate mean of grouped data, what is class interval, why and how to use it, what is the class mark, what is deviation and how to calculate, what is assumed mean method, what is standard deviation method, how to calculate mean using a standard deviation, and then we'll have to see the exercise 14.1. Then we'll go to mode, what is mode, how to calculate mode of grouped data, then model class, then 14.2, then median, what is median, how to calculate median of group data, then we'll have what is cumulative frequency and table, then the median class, what is the meaning of median class, then relation between mean, median and mode. Then lastly we will see
ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ दिस आरईपी मींस रिप्रेजेंटेशन ऑफ क्यूम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन देन वी विल सी एक्सरसाइज 14.4 इन दैट वे वी कैन एंड इट ओके सो लेट मी स्टार्ट विथ व्हाट इज स्टैटिस्टिक्स ओके ओके सो लेट इट बी लाइक दैट व्हाट इज स्टैटिस्टिक्स सी इफ यू गो बाय डेफिनेशन then statistics is the study of the collection analysis interpretation presentation and observation of data see what I said statistics is the study of collection analysis interpretation presentation and observation of data so if you go by the definition then they are saying that you know you have to do something with the data right you have to do something with the data so in the ninth class we have seen something called data so what is the meaning of data first we'll understand what is the meaning of data what all types of data are there then we'll see that what is the meaning of collection analysis interpretation presentation and observation okay so if you'll talk about data so what do you mean by data so everywhere this word data word will find you in the everywhere in the computer in the probability in everywhere you will find the data and all so you have to understand the meaning of data so data definition is let me delete this one and then we'll write the definitions also you can write it down okay one second Fine. So let me delete it. This chapter is little bit you know lengthy than the probability so it might take more sessions okay but try to understand the concept because this chapter is not you know useful only in the 10th class it is the you know I said this is a chapter here but in the future it will be a book or it will be a career actually ये आपका भविष्य हो सकता है ये एक चैप्टर जो स्टैटिस्टिक्स है वो एक चैप्टर नहीं रहेगा ये एक बुक बन जाएगा और ये बुक ही नहीं रहेगा ये आपका कैरियर का एक पार्ट बन जाएगा आप उसके स्टैटिस्टिक्स पढ़ के आप बहुत बड़े जॉब ले सकते हैं आप अपने कैरियर में बहुत बड़ा यूज कर सकते हैं स्टैटिस्टिक्स ओनली स्टैटिस्टिक्स से इसलिए इस पर बहुत ज़्यादा हमको ध्यान देने की जरूरत है ठीक है तो हम लोग सबसे पहले शुरू करते हैं व्हाट इज स्टैटिस्टिक्स ठीक है तो स्टैटिस्टिक्स का डेफिनेशन पहले लिख लीजिएगा उसके बाद से हम लोग उस पर एक्सप्लेन करेंगे ठीक है स्टैटिस्टिक्स इज द स्टडी ऑफ द Statistics is the study of the collection analysis interpretation interpretation presentation and organization of data ये definition आप लिख लीजिएगा Statistics is the study of the collection
ऑफ द कलेक्शन एनालिसिस इंटरप्रिटेशन प्रेजेंटेशन एंड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द डेटा। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे क्या उठा कि डेटा पे हम लोग जो भी ऑपरेशन करेंगे, कलेक्शन ऑफ द डेटा, एनालिसिस ऑफ द डेटा, इंटरप्रिटेशन ऑफ द डेटा, प्रेजेंटेशन ऑफ द डेटा, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द डेटा, तो हम लोग समझ लेते हैं कि डेटा क्या होता है। सबसे पहले इसको समझना पड़ेगा डेटा क्या होता है, फिर तो हम देखेंगे कि डेटा पे ये सब कैसे करता होगा, इसका मीनिंग क्या होगा। तो हम लोग देखते हैं व्हाट इज डेटा। ओके, डेटा जो होता है ना, डेटा इन स्टैटिस्टिक्स उसका डेफिनेशन होता है, पहले डेफिनेशन लिखिए फिर हम समझाएंगे उसको। डेफिनेशन है डेटा का, डेटा इज ए कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स such as number, word, measurement, measurements, observation, etc. पहले ये लिखिएगा, डेटा इज अ कलेक्शन ऑफ द फैक्ट्स सच एज नंबर, वर्ड, मेजरमेंट, ऑब्जर्वेशन, ईटीसी। ठीक है, तो पहला डेफिनेशन यहाँ बोल रहा है कि स्टैटिस्टिक्स इज द स्टडी ऑफ द कलेक्शन एनालिसिस इंटरप्रिटेशन प्रेजेंटेशन एंड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा। तो हम लोग डेटा को पहले जान लेते हैं, डेटा इज अ कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स। अभी क्या होता है कि हम आपसे कुछ पूछे, मान लीजिए बोले कि तुम अपने बारे में कुछ बताओ, तो आपने क्या किया, मैंने आपसे पूछा कि तुम अपने बारे में कुछ बताओ, तो तुम आपने बताया कि मेरा नाम एक्स हुआ, मेरे पापा का नाम वाई हुआ, मेरा एज 10 साल हुआ, मैं पटना गई थी घूमने, मैं मूवी ये वाला मूवी देखा। तो आपने क्या किया कि आपके बारे में हम कुछ पूछे तो आपको जो जो मन में आया आपने बोल दिया, आपने नहीं सोचा कि मुझे क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है कौन सा सीरीज में बोलना है, आपने बोल दिया, आपने जो भी बोला वो मेरे लिए फैक्ट्स हो गया, आपने जो भी बोला उसको हम एक फैक्ट मान के हम उस पर कुछ काम करेंगे, या हम अपना डिटेल आपके लिए रखे, या आपने स्कूल गए, आप गए नया स्कूल में एडमिशन लेने के लिए, तो आप गए जाते जब एडमिशन लेने के लिए पूछा जाता है ना कि आप अपने बारे में बताइए, आप अपने घर के बारे में बताइए, पापा के बारे में बताइए, मम्मी के बारे में बताइए, एड्रेस बताइए, सब कुछ। तो उसी तरह से आप लोग जो भी अपने आप डिटेल देते हैं वो स्कूल के लिए एक फैक्ट्स हो जाता है, एक डेटा हो जाता है। ठीक है, तो ये डेटा जो है ना, हम यहाँ पे बोले तो देखिए यहाँ पे कैरेक्टर आ गया जो वर्ड के रूप में हो गया, नंबर हो गया जो कि नंबर 10 जो 10th क्लास जो कि नंबर हो गया, मेजरमेंट अगर हम बोलेंगे मेरा हाइट 5.6 है, अगर आपके बारे में हम पूछेंगे कुछ तो आप ये भी तो बोल सकते हैं कि मेरा हाइट 5.6 है, 5 फुट 6 इंच है। ठीक है, तो इसका मतलब ये भी हो गया ना कि जो आप मेजरमेंट भी दे रहे हैं। ठीक है, अब कुछ ऑब्जर्वेशंस भी है, तो ये सब चीज क्या होता है, डेटा का मतलब होता है जो भी आप अपना डिटेल मेरे को दिए वो डेटा हो गया। ठीक, अब डेटा हो गया तो इस डेटा पे ये जो जितना भी डेटा है, डेटा कोई फॉर्म में नहीं है, कोई अरेंज फॉर्म में नहीं है, ये बस डेटा दिया गया मुझे, तो इस डेटा पे जो हम स्टडी करते हैं, इस डेटा पे जब हम स्टडी करते हैं, स्टडी किस रूप में करते हैं, इस डेटा को समझते हैं, कलेक्शन एक जगह पे कलेक्ट करते हैं, एनालिसिस करते हैं, क्योंकि आपने, आप पहला स्टूडेंट हैं जिन्होंने अपना डिटेल दिया, मेरे पास ऐसे ऐसे बहुत सारे बच्चे आएंगे, मेरे स्कूल में 2000 बच्चे हैं, 1000 बच्चे हैं, तो 1000 बच्चे का अपना अपना डिटेल रहेगा, तो 1000 बच्चे का डिटेल जब रहेगा तो उसमें हमको एनालिसिस करना पड़ेगा कि एनालिसिस कैसे करेंगे, हो सकता है हम ये एनालिसिस करें कि इसमें से कितनी लड़की है, इसमें से कितना लड़का है, हम ये एनालिसिस कर सकते हैं कि जो इस फैमिली बैकग्राउंड, इस फैमिली इनकम, इतना इनकम से ऊपर कितने गार्जियन, कितने बच्चे का गार्जियन का है, इतने इनकम से नीचे कितने गार्जियन का है, तो हम कुछ एनालिसिस कर सकते हैं। फिर इंटरप्रिटेशन का मतलब होता है कि जैसे हमको उस पर एनालिसिस कर लिए तो इसको हम समझेंगे, इंटरप्रेट करेंगे, अपने अपने तरीका से उसको एनालाइज करेंगे कि इसको हम कैसे समझा जाए, कैसे पढ़ा जाए। ठीक है, उसके बाद से उसको प्रेजेंट करेंगे। अब मान लीजिए हम
हम अपने स्कूल में ऑनर नहीं है, हम अपने स्कूल में अकाउंटेंट पे काम कर रहे हैं, और अकाउंटेंट है यानी तो हमको ये सब ड्यूटी दिया गया है कि आप अपने बच्चे का डिटेल दीजिए जितने भी आता है। आप मुझे बताइए फाइनली कि कितना बच्चा, आप हमको एक रिप्रेजेंटेशन करके बताइए कि कितना बच्चा अभी ज्वाइन हुआ, कितने बच्चे के गार्जियन का सैलरी इतना कम है, कौन बच्चा कितने दूर से आता है, कौन बच्चा गाड़ी लेना चाहता है, कौन बच्चा गाड़ी नहीं लेना चाहता है, 10 तरह के क्वेश्चंस आएंगे। तो अभी इसका मतलब है कि हमको जब अगर अगर हम हमसे डायरेक्टर क्वेश्चन कर दिया कि हमको ये सब चाहिए तो हमको क्या करना होगा, प्रेजेंट करना होगा उनको, राइट। तो ये चीज़ जो हुआ कि एक बार डेटा मिला, और डेटा पे जब हम इतना इतना चीज जब हम करेंगे वो चीज़ क्या होता है, इसी चीज को हम लोग बोलते हैं क्या, स्टैटिस्टिक्स। ऑन द डेटा व्हेन आई विल डू ऑल दिस थिंग्स, व्हेन आई विल गेट द डेटा एंड देन आई विल डू द यू नो एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन, प्रेजेंटेशन, दीज ऑल थिंग्स व्हेन विल डू, दैट इज द प्रोसेस इज कॉल्ड स्टैटिस्टिक्स। ओके, आप समझ सकते हैं कि स्टैटिस्टिक्स प्रोसेस का कितना बड़ा मीनिंग है। अब क्या है कि डेटा जो हम यहाँ पे लिखे थे तो हमने डेटा बता दिए, अब जान लेते हैं कि डेटा कितने तरह का हो सकता है, ठीक है। तो ये पहले लिख लीजिए, फिर हम बताएंगे कि टाइप्स ऑफ डेटा। फाइन, हर एक चीज जितना भी हम बात बता रहे हैं ना सभी को अच्छा से समझना है। ये नहीं कि मेरे एक सवाल में सर आप सवाल नहीं बता रहे, आप सवाल नहीं, सवाल तो अपने आप बनना शुरू हो जाएगा जब हम बता देंगे कंसेप्ट, तो उसमें मेरा कोई हेल्प ही नहीं रहेगा। प्रोबेबिलिटी में आप देखे होंगे कि मेरे कंसेप्ट के बाद हम आप लोग का बहुत कम क्वेश्चन सॉल्व किए और आप लोग खुद ही सब क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। तो इसी तरह से यहाँ पे भी यही कंसेप्ट, हम कंसेप्ट देंगे आपको, आपको एक एक चीज हम करके भी दिखाएंगे, लेकिन उसके बाद क्वेश्चन आप खुद ही बनाएंगे और आपको ही बनेगा ही बनेगा, क्वेश्चन डॉट ही नहीं रहेगा, अच्छे अच्छे खासे लेवल के क्वेश्चंस आप खुद ही बनाएंगे, ठीक है। तो हम लोग अब देख लेते हैं टाइप्स ऑफ डेटा। डेटा दो टाइप के होते हैं, एक होता है क्वांटिटेटिव डेटा, एक होता है क्वालिटेटिव डेटा। तो पहले हम लिखते हैं क्वालिटेटिव डेटा, QUALA क्वालिटेटिव होता है ना, LITAVE क्वालिटेटिव डेटा, ठीक है। और दूसरा है क्वांटिटेटिव डेटा, ठीक है। बहुत इजी है, मतलब इसको आप देख लेंगे ना तो आप मीनिंग से समझ जाएंगे कि इसका मीनिंग क्या होता होगा। Qualitative data. What is the meaning of qualitative data? The data which is explained about the quality. The data which explain about the quality. अब हम data में एक चीज और बोले थे, data can be a word, right? Data in the data definition you might have seen that I have mentioned data can be a word. So I am giving one example. C can run fast. The quantitative data. No, qualitative data. I am writing C. Can run fast. Or another example I'm writing, he is thin. If you will see the statement, you know, the sentence, C can run fast means C is some you know, some girl, you know, C is not mentioned who, but C can run fast. वो तेज दौड़ सकती है, ही इज थिन, वो पतला है, क्वालिटेटिव उसका क्वालिटी बता रहा है, सी इज सम गर्ल इज देयर हु कैन रन फास्ट, सी कैन रन फास्ट, सो क्वालिटी ऑफ दिस गर्ल इज दैट सी कैन रन फास्ट, क्वालिटी ऑफ दिस बॉय इज दैट ही इज थिन। सो व्हेन द स्टेटमेंट और द वर्ड और द डेटा दैट एक्सप्लेन अबाउट द क्वालिटी ऑफ द quality of something, that is called qualitative data, right? And quantitative data, I am writing one statement, an octopus, okay, octopus is an 8-legged creature,
it here. Okay. So an octopus is an eight-legged creature. What is the meaning of this? Octopus एक प्राणी होता है. Who is eight-legged creature? Okay. Eight मतलब उसका क्या हुआ कि उसका आठ leg. Octopus ऐसा प्राणी है जिसका आठ leg है. So that means this is the that is the quantity of the octopus, right? Eight means quantity. So one data is quality, one the data where the it is discussed about the quantity, that is called quantitative, and quality means qualitative. Okay. Okay, so that's what that quantitative, there is two types of data, which all are there in the quantitative data. There is two types of quantitative data, that is discrete and continuous. Quantitative data is of two types, discrete and continuous. Okay. अब discrete data और continuous data क्या होता है? देखिए qualitative data तो एक ही type का होता है, इसमें quality हमको किसी के बारे में बताया जाता है. Quantitative data का मतलब है कि जहाँ पे quantity की बात करें. अब quantitative data का दो types होता है, discrete and continuous. Discrete का मतलब होता है जिसका value fix हो. डिस्क्रीट डेटा का मतलब हो गया कि ऐसा डेटा जिसका वैल्यू फिक्स हो. जैसे हम बोले एज अभी हम मेरा 17 साल है तो 17 ही साल रहेगा, उसको हम चेंज नहीं कर सकते. बट कंटिन्यूस डेटा का मतलब हो गया इट इज नॉट फिक्स बट इट इज इन द रेंज. जैसे हम बोल रहे हैं, जैसे हम बोले यहाँ पे एज हो गया 17 ईयर, ये डिस्क्रीट है, ये फिक्स है. कंटिन्यूस मतलब हम मान लेते हैं कि एक हम बोले कि जो देखिए ये स्टूडेंट है, स्टूडेंट का ये है मार्क, ये है सब्जेक्ट. तो मार्क हमको आ गया 18, 20, 25 ऐसे करके. सब्जेक्ट हो गया मैथ, साइंस, इंग्लिश. तो हम इसमें बोल सकते हैं ना कि जो देखिए 18 मार्क्स है मैथ में, 20 साइंस में, 25 इंग्लिश में. तो इसको हम बोल सकते हैं कि 30 से नीचे आने वाला मार्क्स, 30 से नीचे में तो सभी का मार्क्स आ गया. तो इसको हम एक रेंज में ला सकते हैं. 30 से नीचे मार्क आया हुआ सब्जेक्ट कौन कौन है? तो मैथ, साइंस, इंग्लिश. तो 30 से नीचे तो सभी सब्जेक्ट है, इसको हम एक रेंज में डाल सकते हैं. तो जो डेटा को हम रेंज में डाल सकते हैं उसको बोलते हैं कंटिन्यूस डेटा, और जिसको हम चेंज नहीं कर सकते उसको बोलते हैं डिस्क्रीट डेटा. ठीक है, तो ये हो गया डेटा का डिटेल्स. ठीक है, तो हम लोग देख लिए ये भी. हम लोग जब स्टैटिस्टिक्स का डेफिनेशन जाने तो हम लोग डेटा के बारे में ही जान गए. ठीक है, ये बहुत जरूरी है ये सब चीज समझना, क्योंकि इसी से आपका आगे का फ्यूचर बनेगा. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट इज व्हाई टू स्टडी स्टैटिस्टिक्स. बहुत अच्छा चीज है ये. अभी हम उस पर कुछ कुछ डिटेल बताएंगे जो आपको पता भी नहीं होगा. तो व्हाई टू स्टडी, देखिए हम अभी आपको फोर्स करके बोल रहे हैं कि देखिए स्टैटिस्टिक्स बस आप अपने क्वेश्चंस बनाने के लिए मत पढ़िए, आपको पढ़ना है किस चीज़ के लिए? आपके कैरियर के लिए, फ्यूचर के लिए. फ्यूचर में स्टैटिस्टिक्स में आपका फ्यूचर बन सकता है. तो इसका स्कोप जान लेते हैं कि कहाँ कहाँ है. व्हाई टू स्टडी, क्या क्या स्कोप हो सकता है उसका. तो पहला स्कोप है कि स्टैटिस्टिक्स से आपको कौन कौन सा सेक्टर में जॉब्स लगते हैं, कौन कौन सा सेक्टर में स्टैटिस्टिक्स का यूज होता है. तो सबसे पहली बात है हम लेते हैं कि आपका साइकोलॉजी, साइकोलॉजी. दूसरा जियोलॉजी. तीसरा सोशियोलॉजी. चौथा
वेदर फॉरकास्टिंग। पांचवा प्रोबेबिलिटी। इतना जगह पे यूज होता है स्टैटिस्टिक्स का, आपको समझना है। हमको बोलते हैं, आपको बताते हैं कि कहां कहां पे जॉब हो सकता है। देखिए, so I have said why to study this means what is the scope of statistics actually? Statistics is used in the psychology. You are studying mathematics, but you are not understanding like why means in the mathematics I can go and solve the question. But if you think, this is the future I am saying. I have just mentioned little bit. You know there is many other things is possible, but here I just wanted to say, just to focus you that why it is important. If you know, if you are interested in psychology, then also statistics is as much as important. So psychology also using statistics, geology also using statistics, sociology also using statistics, weather forecasting. See, weather forecasting also using statistics. See, here it is not at all related to the 10th element or something. Weather forecasting. I say, okay, what is the weather of Bangalore today? Or what I will say, what is the weather of Bihar to the Madhubani? I don't know. Means if you have a knowledge of statistics, you can use the concept in the weather forecasting technology and you can get it. So you can aap apne mobile pe dekhte honge na weather ke, weather forecasting aap log apne mobile pe dekh sakte hain. AccuWeather karke ek hota hai, AccuWeather karke ek ye hai website hai, ya nahi to aap app use kar sakte hain jahan pe aapko weather forecast kar dega. Aap chahe state ka naam change kar dijiye, aapko weather wahan ka mil jayega kaisa hai. ठीक है, तो वेदर फोरकास्टिंग में स्टैटिस्टिक्स का बहुत यूज है, क्योंकि वहां पे इसी पे स्टैटिस्टिक्स डेटा हुआ, डेटा पे एनालिसिस हुआ, उसका रिप्रेजेंटेशन हुआ. तो हम लोग वेदर फोरकास्टिंग जब करेंगे, इसका मतलब डेटा को हम कलेक्ट करेंगे, उसको एनालिसिस करेंगे, उसके बाद हम बताएंगे. तो वेदर फोरकास्टिंग में भी स्टैटिस्टिक्स, प्रोबेबिलिटी जो हम लोग पढ़े वहाँ पे प्योर स्टैटिस्टिक्स का यूज था, वहाँ पे भी डेटा पे ही हम लोग काम करते हैं. तो इसलिए हम बोले थे ना कि प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स दोनों एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसको एक ही चैप्टर में रखा हुआ है. और ये दोनों का आप लोग का बेस दिया है, और हम बेस को अच्छा से क्लियर करना चाह रहे हैं कि फ्यूचर में आप जब यूज करेंगे इसको, तो आपको लगेगा कि ये सब चीज़ तो मुझे आता है, बहुत इजी फील करेंगे आप. तो ये हो गया इतना जगह पे स्टैटिस्टिक्स का यूज होता है. अगर आप जॉब की बात करेंगे तो जॉब आपको देखिए बहुत जगह पे जॉब होता है. स्टैटिस्टिक्स नॉलेज रहने पे ना आपको स्टैटिस्टिक्स पे एक ग्रेजुएशन कर सकते हैं. ठीक है, ग्रेजुएशन स्टैटिस्टिक्स होता है. उसके बाद अगर जॉब की बात करेंगे तो आईटी में भी बहुत बड़े जॉब होते हैं. सॉफ्टवेयर में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आईटी स्टैटिस्टिक्स का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि स्टैटिस्टिक्स और प्रोबेबिलिटी मिलकर के ही हम लोग मशीन लर्निंग एक सब्जेक्ट है, मशीन लर्निंग एक कंसेप्ट है, जो कि आने वाले 5 से 7 साल में आप लोगों को लगेगा कि दुनिया बहुत चेंज हो गया है, और आप लोगों को फील ही नहीं होगा कि ये दुनिया में हम लोग क्या कर रहे हैं. मशीन तो सब कुछ करके दे रहा है, सॉफ्टवेयर सब कुछ करके दे रहा है. तो जहाँ पे हम लोग उस कंसेप्ट के लिए कौन सा चीज़ अभी यूज़ हो रहा है, स्टैटिस्टिक्स का कंसेप्ट यूज़ हो रहा है. वहाँ पे डेटा एनालिसिस का कंसेप्ट यूज़ हो रहा है. उसके बाद आपको बहुत कुछ करके दिया जाएगा. तो इसलिए आईटी में भी अगर आपको आपको हम बात करेंगे तो आईटी में आपको सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के रूप में मशीन लर्निंग का कंसेप्ट होता है. मशीन लर्निंग एक लैंग्वेज है जिसको आप पढ़ेंगे तो आप जॉब लेंगे. आईटी में बहुत बड़े जॉब ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसका मांग है. तो इसके लिए भी आपको स्टैटिस्टिक्स का नॉलेज बहुत ज़्यादा होना जरूरी है. तो आप समझ सकते हैं, अगर आपको स्टैटिस्टिक्स बस नंबर लाने के लिए नहीं पढ़ना है, आपके फ्यूचर के लिए भी पढ़ना है. आप यूपीएससी की बात करेंगे, बहुत लोग आपको पब्लिक सर्विस में जाना चाहते हैं, यूनियन पब्लिक सर्विस यू नो एग्जामिनेशन में. तो इसमें क्या होता है, यूपीएससी ठीक है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में. तो उसमें क्या होता है, आईएसएस होता है. जैसे आईएएस आईपीएस सुने होंगे ना नाम,
आईएएस बन गया, आईपीएस बन गया। तो आईएएस अपना एक होता है, आईपीएस अपना एक अलग होता है, और आईएसएस अपना एक अलग ब्रांच होता है। तो आईएएस का मतलब होता है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, आईपीएस मतलब इंडियन पुलिस सर्विस, और आईएसएस मतलब इंडियन स्टैटिकल सर्विस। ये जो सर्विस है ना इंडियन स्टैटिकल सर्विस, वहाँ पे प्योर स्टैटिस्टिक्स पे बात होती है, वहाँ पे प्योर स्टैटिस्टिक्स पे बात होती है। और ये भी बहुत अच्छा सर्विस है, जिस तरह से ये सर्विसेज अच्छे हैं वहाँ पे भी बहुत अच्छे सर्विसेज है। ये भी एक गवर्नमेंट का बहुत बड़ा सेक्टर है, बहुत बड़ा जॉब है, जहाँ पे आप लोग को सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब मिल सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि स्टैटिस्टिक्स को हम लोग क्या है, व्हाट इज, समझ लिए, और क्यों पढ़ना है, व्हाई वी हैव टू स्टडी दिस वन, ये भी आप समझ लिए। आपको कंसेप्ट भी देख लिए कहाँ कहाँ पे यूज हो सकता है, आप ये भी देख लिए कि जो कहाँ कहाँ पे हमको जॉब मिल सकता है। और ये हम बहुत ब्रीफ दिए हैं, बहुत कम दिए डिटेल, आपको अगर पढ़ना है तो इसमें बहुत कुछ पढ़ सकते हैं कहाँ कहाँ पे आपको जॉब मिल सकता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे व्हाट वी हैव स्टडीड इन क्लास 9th। ठीक है, हम लोग देख चुके थे इसमें डेटा पर, हम लोग कंप्लीट डिटेल देख लिए क्लास 9th में। हम लोग पढ़े थे क्या क्या, क्लास 9th में पढ़े थे हम लोग डेटा, ऑब्जर्वेशन, अनग्रुप डेटा, ग्रुप डेटा, फ्रिक्वेंसी, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, ये सब वर्ड के बारे में जाने थे। तो हम लोग डेटा पे देख लिए व्हाट इज डेटा, अच्छा से कंसेप्चुअली देख लिए। अब हम ऑब्जर्वेशन की बात करते हैं, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ऑब्जर्वेशन। ठीक है, ऑब्जर्वेशन, अगर हम आपको अगर प्रोबेबिलिटी याद होगा तो हम प्रोबेबिलिटी में भी इसका कंसेप्ट बताए थे, व्हाट इज ऑब्जर्वेशन का कंसेप्ट बताए थे। ठीक है, तो हम लोग पहले डेफिनेशन लिखते हैं फिर हम बताएंगे आपको। तो एन ऑब्जर्वेशन इन स्टैटिस्टिक्स An observation in statistics is a value of something is a value of something of interest you are measuring. Measuring or counting during a study. During a study or experiment. क्या लिखे हम, एन ऑब्जर्वेशन इन स्टैटिस्टिक्स इज अ वैल्यू ऑफ समथिंग, इज अ वैल्यू ऑफ समथिंग। ऑब्जर्वेशन मीन्स वैल्यू, यहाँ पे फोकस कर रहे हैं क्या, वैल्यू पे। वैल्यू ऑफ समथिंग ऑफ इंटरेस्ट यू आर मेजरिंग और काउंटिंग ड्यूरिंग द स्टडी और एक्सपेरिमेंट। दिस मीन्स होली, यू नो वॉट दिस लाइन्स इज सेइंग इज, इफ यू आर डूइंग सम ऑब्जर्वेशंस, ओके, इफ यू आर यू नो डूइंग सम स्टडी, लेट अस से आपके सामने में 15 बच्चे खड़े हैं, ठीक है, तो आप ना उस 15 बच्चों को देख रहे हैं और आप बोल रहे हो कि इसका हाइट 5.6 इंच हो सकता है, उसका हाइट थोड़ा कम है, उसका हाइट थोड़ा ज़्यादा है, वो बहुत छोटा है, ये बहुत बड़ा है, इसका हाइट ये हो सकता है, इसका हाइट ये हो सकता है, ऐसे करके। तो हम क्या कर रहे हैं, जैसे हम लोग एग्जाम्पल ले सकते हैं, तो इसको हम बोल सकते हैं ना कि ये हम क्या कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, राइट। This is observation. You are observing the height of the people, right? So हम लोग क्या कर सकते हैं example में, person height, हम लोग example में बोल सकते हैं ठीक है, और हम लोग बोल सकते हैं क्या, जैसे यहाँ पे कितना, मतलब एक भीड़ जा रहा है, एक भीड़ जा रहा है एनिमल का, बहुत सारे गाय का भीड़ जा रहा है, तो हम लोग काउंट कर सकते हैं कितना एनिमल जा रहा है, नंबर ऑफ एनिमल्स,
कुछ भी, मतलब दिस इज जस्ट एन एग्जांपल, ओके। आई जस्ट वांटेड टू से यू दैट यू नो ऑब्जर्वेशन मींस इट इज अ काउंटिंग और द स्टडी ड्यूरिंग द एक्सपेरिमेंट, राइट। सो ये ऑब्जर्वेशन हो गया, क्योंकि हम लोग को ऑब्जर्वेशन वर्ड बहुत मिलेगा स्टैटिस्टिक्स या प्रोबेबिलिटी में भी, आप देखे थे, और स्टैटिस्टिक्स में भी जब हम सॉल्व करेंगे तो बहुत जगह पे ऑब्जर्वेशन वर्ड यूज हुआ होगा। ऑब्जर्वेशन मतलब यही समझना है कि ऑब्जर्वेशन मतलब होता है काउंटिंग, कुछ कर रहे हैं, देख करके एनालिसिस कर रहे हैं, कुछ हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, उसके बाद हम उसको लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया ऑब्जर्वेशन के बारे में, ऑब्जर्वेशन हम लोग देख लिए। नाउ नेक्स्ट इज अनग्रुप्ड डेटा, नेक्स्ट इज अनग्रुप्ड डेटा, नेक्स्ट इज अनग्रुप्ड डेटा। दो पॉइंट है वहां पे, अनग्रुप्ड डेटा एंड ग्रुप डेटा, ठीक है। तो फर्स्ट वी विल सी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अनग्रुप्ड डेटा एंड देन वी विल सी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ग्रुप डेटा, बिकॉज आई नो इन द नाइन्थ क्लास, सी दिस इज द ऑल कंसेप्ट ऑफ नाइन्थ क्लास, आई डोंट नो वेदर इन द नाइन्थ क्लास यू हैव गोन थ्रू दिस कंसेप्ट और नॉट, but these all are the concept of ninth class. So ungrouped data, first we'll see the definition. Ungrouped data is the data you first gather, okay, it is the data which you first gather from an experiment or a study. Okay, that is not sorted into categories. It is not sorted into category, classified or otherwise grouped. We can say it as list of number. I will explain all these things, don't worry, okay. So what is this? It is, I'm talking about ungrouped data. Ungrouped data, it is the data which you first gather from an experiment. I have said just before in the observation that whenever you have seen many people are there and you are gathering the height, you are observing the height basically. So you said, okay, that first guy is having the height, you know, 180 centimeter, let us say centimeter, 150 centimeter, centimeter. Second guy is having height 160 centimeter. Third is having the height 120 centimeter. Fourth is having the height 180 centimeter. So what you are doing, you are just gathering, ikattha karna, collect karna. So you are just collecting the height without any group. You are saying that 150, 160, 120, 180. ये बढ़ गया 150 से 160, फिर कम गया, फिर बढ़ गया, means there is no group, there is no plan. It is just like I am just writing the data. Okay, so ungrouped data means the data which is not grouped, which is not sorted. It is not sorted. Sorted means चाहे वो बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में या कोई plan के रूप में sorted होना चाहिए, ठीक है, sort करना चाहिए, ठीक है, इनटू कैटेगरी, सॉर्ट इनटू कैटेगरी, क्लासिफाइड और अदरवाइज, कुछ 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 भी क्लासिफिकेशन नहीं है, बस हम आपको देखे डेटा मैंने लिख लिए, हम जैसे इट इज अ नंबर आल्सो, इट इज अ नंबर, इट इज लिस्ट ऑफ नंबर मींस जस्ट अगर हम बोलते हैं कि जो 1, 5, 9, 6, 2, 4, 8 हम ये बोले कि जैसे कुछ नंबर बोलिए 1, 5, 9, 6, 2, 4, 8 कोई इसका कोई सीरीज है, 1, 5, 9 यहाँ तक ठीक था, बढ़ रहा था,
फिर उसका छह घट गया, फिर घट गया, फिर बढ़ गया, फिर बढ़ गया। तो यहाँ पे हमको कोई सीरीज ही नहीं दिख रहा है, मतलब ये हम बस एक डेटा को लिख लिए, बट मेरे को कोई इसका सॉर्टिंग नहीं, कुछ भी हमको इसका एक सीरीज पता नहीं है, कुछ भी हम कुछ भी तरीका से उसको सॉर्ट नहीं किए। जब भी अनग्रुप डेटा की बात हो तब हम लोग क्या करते हैं, उसका मतलब कि हम उस पर कोई कुछ भी हम जो बोला गया वो लिख दिए, ठीक है। और फिर हम लोग ये अनग्रुप डेटा का मतलब आप समझ गए, ठीक है। तो हम एक एग्जाम्पल ये लिए, दूसरा एग्जाम्पल ये भी ले सकते हैं कि जो मान लीजिए बोला गया द स्कोर ऑफ अ बैट्समैन इन द लास्ट 5 मैच। क्रिकेट हम लोग देखते होंगे, अगर हम लोग क्रिकेट देखते होंगे तो एक हो सकता है ना कि जैसे हम बोलेंगे धोनी का स्कोर लास्ट 5 मैच में कैसा रहा, आप लोग स्कोर देखते होंगे, सुनते होंगे ये चीज़, उसी पे ये लोग एनालिसिस करके सब कुछ निकालता है, वहाँ पे स्टैटिस्टिक्स यूज होता है। तो हम बोलेंगे कि धोनी का लास्ट 5 मैच रिकॉर्ड, बैटिंग रिकॉर्ड, एक्चुअली हम रिकॉर्ड मीन्स हम बैटिंग का रिकॉर्ड निकाल रहे हैं। तो हम बोलेंगे पहले मैच में मारा था 90, दूसरे में 70, तीसरे में 50, चौथे में 80, दूसरे में 100। हम ये बोले कि लास्ट 5 मैच का ये रिकॉर्ड रहा। तो यहाँ पे कुछ आपको सीरीज लग रहा है, कोई हमको ग्रुप नहीं बनाया है, बट हम ये उसका बस 5 मैच का स्कोर लिख दिए। ऐसे डेटा को हम लोग बोलते हैं अनग्रुप्ड डेटा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे ग्रुप डेटा। ये हम लोग देख लिए, राइट। अब देखते हैं अब देखते हैं ग्रुप डेटा। सिंपल सी बात है, जब हम बोले अनग्रुप डेटा दैट मीन्स देर इज नो सीरीज, देर इज नो सॉर्टिंग। ग्रुप्ड, अनग्रुप, अन को डिलीट कर देंगे तो ग्रुप बन जाएगा, अन मीन्स निगेटिव, तो ग्रुप मीन्स उसका उल्टा, दैट मीन्स देर इज सम सीरीज और देर इज सम सॉर्टिंग हैज बीन डन। तो अनग्रुप डेटा और ग्रुप डेटा में हम ग्रुप डेटा का डेफिनेशन बोलते हैं, ग्रुप डेटा इज द डेटा that has been bundled together in categories. Grouped data is the data that has been bundled into the categories. What I mean to say is, if you have a group data, that means it is taken in some category. So what I wanted to say, see, I said like, you know, I said there is a height of people, height, and there is number of people. Okay, so you. When I have done the observation and when I have studied about the observation, I have told something like you are seeing the height of the people. So let us say I have seen the height like, you know, 50, I have seen some height here I am writing, okay, 57 inch, 56 inch, 55 inch, 85 inch, 90 inch, 120 inch, 5'7", something like that I have mentioned, okay. Something, not inch, only 5'7", some 5'7", 5'6", 5'5", 8'5", 9', and 12'0". Okay, something I have given here. So you can see here that this is, if I will talk from this perspective, then again this is a, ungrouped data. But if I will write this particular count, because for the 57 inch, I will say, see, if you have some student, agar aapke paas jo yahan pe observe kiye, तो यहाँ पर 57 इंच हाइट का, 57 नहीं 5 इंच, 5'7" हाइट का आपके पास 3 स्टूडेंट है, 5'6" का 2 आदमी है, 5'5" का 1 आदमी है, 8'5" का 1 आदमी है, तो आपको क्या लग रहा है यहाँ पे? अब ऐसा तो जरूरी नहीं है ना कि जो सब आदमी है तो उसका हाइट डिफरेंट ही होगा, किसी का हाइट मैच भी करेगा ना। तो हम बोल रहे हैं 5'7" का जो आदमी है वो 3 आदमी है, अब 5'6" का 2 आदमी है, इसका मतलब कि एक ग्रुप में हम इसको रख सकते हैं, राइट।
तो अगर हम इसी चीज को, इस ऑब्जर्वेशन को अगर हम दूसरे तरह से लिखें तो कैसे लिख सकते हैं? तो हम ऐसे लिखेंगे, अगर हम उसको दूसरे तरह से लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? हम ऐसे लिखेंगे, यहां पर हम एक यहां पे डालते हैं हम हाइट, और यहां पे डालते हैं हम नंबर ऑफ स्टूडेंट, ठीक है, और यहां पे हम डालते हैं, नहीं इतना ही छोड़ देते हैं, ठीक है। तो यहां पे हम अब देखे थे 5'7", 5'6", 5'9" ऐसे करके हम लिखे थे, तो हम ये लिख सकते हैं ना 57, अब समथिंग लिखते 57 और लेस ऐसे करके, ठीक है, 57.21 to 58.6, फिर से लिखते हैं 58.6 to 60.1, फिर लिखते हैं हम 60.1 to 61.7, फिर लिखते हैं हम 61.7 to 63.3, हम कुछ इस तरह का हम एक रेंज बना लेते हैं। देख लीजिए, ये ऐसा नहीं है कि कोई बुक का क्वेश्चन है या कुछ इस तरह का हम लिख रहे हैं, अभी हम बस एक एग्जांपल दे रहे हैं कि हम इसको ग्रुप डेटा कैसे बोल रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या किए, अभी हम एक हेड का एक ग्रुप बना लिए, इस कैटेगरी में 57 और लेस में कितना आदमी आ रहा है, 57.1 से 58.6 के बीच में कितना आ रहा है, 58.6 से 60 के बीच में कितना आ रहा है, 60 से 61 के बीच में कितना आ रहा है, इस तरह से अगर हम यहाँ पे बोल दे, यहाँ पे एक आ रहा है, यहाँ पे एक, यहाँ पे दो, यहाँ पे चार, यहाँ पे तीन, तो ये क्या हो गया कि हम जो डेटा एक रॉ डेटा था, हमको कुछ पता नहीं था, जो डेटा अनग्रुप डेटा था उसको हम एक ग्रुप करके एक पार्टिकुलर ग्रुप डेटा के रूप में हम लिख लिए। अभी इससे क्या हुआ, आप देख सकते हैं कि जब हम यहाँ पे लिखे थे नॉर्मल डेटा, हमको कुछ ऑब्जर्वेशन करने के लिए हो ही नहीं पा रहा था, हम कुछ समझ नहीं पा रहे थे, लेकिन अगर हम यहाँ पे ग्रुप कर दिए तब हम उसको ऑब्जर्व करके, अगर आप कोई आपसे पूछेगा कि अच्छा जितने भी बच्चे को देखे थे बताओ तो जो 70 या उससे कम का कितना आदमी था, तो बोलेंगे 70 या उससे कम, राइट। तो यहाँ 70 तो आया ही नहीं है, इसका मतलब तो सभी आदमी 70 या उससे कम से है, 4, 3, 7, 2, 9, 10, 11 आदमी था। कोई बोलेगा कि तो बताओ तो 60 और उससे नीचे का कितना लोग था, तो 60 और नीचे मतलब ये पूरा, राइट, क्योंकि 60 यहाँ है, 58 और लेस पूरा लेस है, तो ये तीनों जो हो गया 60 या इससे लेस हो गया, 2, 1, 3, 4 हो गया, इसका मतलब इसको देख करके हम इजिली बता सकते हैं ऑब्जर्वेशन करके। तो स्टैटिस्टिक्स हम लोग पढ़ते हैं इसलिए ऑब्जर्वेशन के लिए, ठीक है, उसमें एनालिसिस के लिए। तो यहाँ पे हम बता दिए कि कितना है, तो ये मतलब हो गया ग्रुप डेटा का मतलब, ठीक है। और अभी जो हम लोग इस 10th क्लास में जितने भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे सभी में होगा मीन ऑफ ग्रुप डेटा, मीडियन ऑफ ग्रुप डेटा, मोड ऑफ ग्रुप डेटा, मतलब आपको हर जगह पे कुछ ना कुछ ऐसा डायग्राम बनाना पड़ेगा, ठीक है। अभी नॉर्मल मीन मीडियन मोड हम लोग नहीं निकालेंगे अनग्रुप डेटा के जैसे, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग का है फ्रीक्वेंसी, हाँ इसी में फ्रीक्वेंसी देख लेते हैं। अभी फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है, देखिए इससे और इससे नीचे का आदमी कितना आदमी है, एक, इस 57.1 से 58.6 कितना आदमी है, एक, लेकिन 58.6 से 60 के बीच में कितना आदमी है, दो। So, ये इसको हम फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, नंबर ऑफ एग्जिस्टेंस, कितना अक्यूरेंसेस है, इसके बीच में कितना आदमी है या दो, तो ये दो इसका फ्रीक्वेंसी हो गया, नंबर ऑफ अक्यूरेंसेस, ओके। तो फ्रीक्वेंसी का अगर हम डेफिनेशन लिखना चाहें तो डेफिनेशन लिख सकते हैं, बट अंडरस्टैंडिंग क्या होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग ये होना चाहिए कि हमारा एक चीज का, एक इवेंट जो कर रहे हैं, ये जो हम ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं उसमें इसके बीच में कितना, इस 57 और लेस में कितना आदमी आ रहा है, नंबर ऑफ अक्यूरेंसेस, हाउ मेनी occurrences are there, how many possibilities are there, one, so there is frequency is one, here frequency is one, but here frequency is two, here frequency is four, here frequency is three, so हम इसको frequency भी बोल सकते हैं, जो हम लोग लिखे हुए हैं यहाँ पे number of student, इसको हम लोग बोल सकते हैं क्या, frequency, ठीक है। तो हम लोग frequency को भी देख लिए। अब major of central tendency, ठीक है, इतना चीज, ये ग्रुप डेटा आप लोग नहीं देखे होंगे शायद 9th क्लास में, तो ग्रुप डेटा का ये कंसेप्ट है और ग्रुप डेटा भी हम लोग सवाल बनाएंगे। अब मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी यही है जहाँ पे हम लोग पूरा डिस्कशन अभी करने वाले हैं। मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी का, एक सेकेंड,
मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, इसमें दो वर्ड यूज हुआ है, क्या क्या, मेजर और सेंट्रल, ठीक है। यही दो चीज को समझेंगे ना तो इसका इसका कंसेप्ट ही क्लियर हो जाएगा, मेजर का मतलब और सेंट्रल का मतलब। मेजर मतलब क्या होता है, कैलकुलेशन, राइट, मेजरमेंट। और सेंट्रल मतलब क्या होता है, बीच में, मिडिल, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि हम लोग स्टैटिस्टिक्स में डेटा पे बात करेंगे, और डेटा पे जब बात करेंगे ना तो डेटा मेरे पास तो एक बहुत ह्यूज डेटा होगा, दो चार डेटा पे काम नहीं करेंगे, मेरे पास लाखों डेटा हो सकता है, हजारों डेटा हो सकता है, करोड़ों डेटा हो सकता है। तो अगर हम एक एक डेटा पे जब हम काम करना शुरू करेंगे तो मेरे से तो कोई भी कोई रिपोर्ट बन ही नहीं पाएगा, कोई भी हम डिटेल देख नहीं पाएंगे, कोई एनालिसिस कर ही नहीं पाएंगे। तो कभी क्या क्या होता है, तभी तभी जब हम लोग इस तरह का सिचुएशन आता है तो हम लोग क्या करते हैं कि चलो जैसे आया कि जो इस क्लास में हम एग्जांपल दे रहे हैं इसे कि इस क्लास में मान लीजिए 50 बच्चा है, तो 50 बच्चा का कॉपी चेक किया, हमको बोला कि एक घंटा में हमको 50 बच्चा का एग्जाम दिए, ठीक है, हम एग्जाम मतलब इंटरव्यू लिए अप्रोक्सीमेटली, मतलब ऐसे जस्ट सोच रहे हैं तो अज्यूम कर रहे हैं एक्चुअली, तो इंटरव्यू जब लिए तो हम सभी बच्चा का इंटरव्यू लिए, सभी का हम नोट कर लिए, उसके बाद पता चला कि जो सभी को मार्क्स देना है तो अब हमको टाइम कम दिया गया, टाइम दिया गया एक घंटा, तो हम क्या करेंगे, हम एज्यूम करेंगे कि इस बच्चे में, इस पूरे 50 बच्चे में ओके एवरेज क्या निकला, उसका एवरेज 50 बच्चा में एवरेज जो हम किसी को 5 मार्क्स दिए, किसी को 7 मार्क्स दिए, किसी को 10 मार्क्स दिए, तो हम लोग एक एवरेज निकाले, राइट, कि जो एक जब हम लोग को 50 बच्चा है, यहाँ पे 50 बच्चा छोड़ दिए, 10 ही बच्चा है, मान लीजिए 10 ही बच्चा है मेरे पास, 10 स्टूडेंट है, तो 10 स्टूडेंट किसी को हम दिए 4, किसी को 7, किसी को 9, किसी को 8, किसी को 7, किसी को 8, किसी को 6, किसी को 4, किसी को 5, किसी को 2, 2, 2, 4, 2, 6, 1, 7, 2, 9, 1, 10। अब हम यहाँ पे ये 10 मार्क्स दिए हैं, इंटरव्यू दिए 10 बच्चा का, ये 10 मार्क्स दिए, तो हमको क्वेश्चन किया गया कि बताइए कि जो एवरेज में आपको क्या फील हो रहा है, एवरेज में बच्चा लोग का मार्क्स कैसा जा रहा है। तो हम लोग क्या करते हैं, नॉर्मल मीन निकालते हैं, कैसे, 4+7+9+8+7+8+6+4+5+2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 by 10 ये निकालते हैं। इसको निकालेंगे 7, 4, 11, 9, 20, 8, 28, 7, 35, 8, 43, 6, 4, 4, 53, 5, 58, 2, 60, क्या बात है, 60 by 10 = 6। सो हमको देखिए, हमको ये 10 बच्चे का हम निकाले डिटेल, और हमको एवरेज निकालने के लिए बोला कि 200 बच्चे का इंटरव्यू लिया, बताइए कि एवरेज क्या मार्क्स आ सकता है। तो हम क्या बोले कि हम एवरेज में 6 मार्क लाया है सभी लोग, इसका मतलब हुआ कोई 6 से थोड़ा कम लाया, कोई 6 से थोड़ा ज़्यादा लाया, देखिए 4 लाया 6 से थोड़ा कम, 7 6 से थोड़ा ज़्यादा, 9 6 से थोड़ा ज़्यादा, 8 6 से थोड़ा ज़्यादा, 7 6 से थोड़ा ज़्यादा, इसका से फिर 5 6 से थोड़ा कम। तो इसका मतलब क्या, एवरेज निकालिए, तो एक सेंट्रल वैल्यू हम निकालिए, ये जो मेजर की है कौन सा वैल्यू हो, सेंट्रल वैल्यू, एक बीच का वैल्यू, तो इसी बीच के वैल्यू को हम बोलते हैं सेंट्रल वैल्यू, दैट इज कॉल्ड सेंट्रल एंड द मेजर। सो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी का एक्चुअली मीनिंग ही यही है कि हम ऐसा वैल्यू निकालेंगे जिस वैल्यू को देख करके हम पूरे डेटा पे एक एनालिसिस कर सकते हैं, इस डेटा को देख के हम बोल सकते हैं कि सी दिस इज द मार्क्स ऑफ द नो एवरेज मार्क्स ऑफ द क्लास, 10 बच्चे के बीच में ये एवरेज मार्क्स आया, मतलब हर एक बच्चा को इसके आसपास ही मार्क्स आया। तो सेंट्रल टेंडेंसी इसीलिए हम लोग पढ़ते हैं क्योंकि स्टैटिस्टिक्स में आपको बहुत सारे डेटा है, उस डेटा पे ऑब्जर्वेशन करना होगा तो आपको एक अप्रोक्सीमेशन वैल्यू लेना होगा, उस अप्रोक्सीमेशन वैल्यू के आधार पे हम लोग काम करेंगे, उसी को हम लोग मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी कहते हैं। मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी का एक्चुअल डेफिनेशन आप बात करेंगे तो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी इज ए सिंगल वैल्यू दैट अटेम्प्ट्स टू डिस्क्राइब अ सेट ऑफ डेटा, दैट्स व्हाट आई सेड, इट इज अ सिंगल वैल्यू दैट डिस्क्राइब द सेट ऑफ डेटा, ओके, by identifying the central position within that set of data. So this is a single value, measure of central tendency is a single value that describes the set of data by identifying the central position within the set of data. So ये average निकाले, average तो center में ही होता है, right? एवरेज, हम तो इस एवरेज पोजीशन जो है सेंट्रल पोजीशन है उसको निकाल के हम ऑब्जर्व करके बता सकते हैं कि इसका पूरा डेटा का एनालिसिस हम करके बता सकते हैं कि मेरे क्लास में एवरेज क्या मार्क्स आया है। तो हम लोग जो अभी जनरली जो सेंट्रल टेंडेंसी की बात करते हैं वो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी क्या क्या जानते हैं हम लोग,
मीन जानते हैं, मीडियन जानते हैं, मोड जानते हैं। जनरली लोग मीन पे बात करते हैं, जब सेंट्रल टेंडेंसी की बात आती है ना तो सभी लोग बोलते हैं कि मीन के बारे में, लेकिन हम लोग सेंट्रल टेंडेंसी में मीन पढ़ते हैं, मीडियन पढ़ते हैं, मोड पढ़ते हैं। ठीक है, यहाँ पे भी आप मीन में भी आप सेंट्रल वाला पार्ट निकाल के कंपेयर करते हैं, मीडियन में भी आप ऐसा ही कुछ देखेंगे, मोड में भी आप ऐसा ही कुछ देखेंगे। तो ये तीनों चीज हम लोग का हो गया। इसका मतलब नाइन्थ क्लास में हम लोग जो पढ़े थे आज हम लोग रिकैप कर लिए। हम लोग आज सब कुछ देखिए, ये वाला पार्ट देख लिए, ये वाला पार्ट देख लिए, यहाँ तक जो पढ़े हैं ना, इस सभी चीजों को अच्छा से समझिएगा फिर से, क्योंकि अभी से हम लोग नेक्स्ट क्लास से शुरू करेंगे व्हाट इज मीन, और वहाँ पे हम लोग व्हाट इज मीन इन द ग्रुप डेटा पढ़ेंगे। अनग्रुप डेटा थोड़ा सा एक दो एग्जांपल लेंगे, लेकिन हम ग्रुप डेटा पे बात करेंगे। ठीक है, फिर सेंट्रल टेंडेंसी में पहला पॉइंट हो जाएगा मीन, जिसपे हम काम करना शुरू करेंगे। फिर मीन पढ़ेंगे, मीन का डिटेल जितना हम लिखा है उसको पढ़ेंगे, फिर मीडियन को कम्प्लीट करेंगे, फिर मोड को कम्प्लीट करेंगे, फिर ये चैप्टर कम्प्लीट हो जाएगा। ठीक है, थैंक यू।